क्रॉस कर लिया है, हमारे पूरे ग्रुप ने रिवर क्रॉस कर लिया है। अब हम सब जो है निकलेंगे आगे, जो है हमें स्नो का पैच मिलेगा और आगे आज का जो हमारा ट्रैक है वो बालू घेरा जहाँ है वहाँ खत्म हो जाएगा। वहाँ हमारा नाइट स्टे होगा। उसके बाद कल सुबह फिर हम आगे हमसा पास ट्रैक के लिए स्टार्ट करेंगे। आप पीछे देख सकते हैं इस रिवर को क्रॉस करना कितना डिफिकल्ट है। हालांकि हम वीडियो बना नहीं पाए क्योंकि हम क्रॉस कर रहे थे। अगर हम क्रॉस कर रहे थे तो वीडियो कैसे बनाते? इसी वजह से हमने खुद की क्रॉस वीडियो नहीं बना पाया। पर आप पीछे का व्यू देख सकते हैं कि रिवर क्रॉस करना कितना डिफिकल्ट है। सुनील भाई, बहुत गलत किया है आपने। मेरे पास था नहीं, लेकिन मैं